आज घर आते ही बड़े भाई की पापा ने कुटाई कर दी क्योंकि आज वैलेंटाइन पे भाई सुबह से ही बिना बताए घर से गायब हो गया। फिर मुझे मैसेज करके कहता है बहन आज संभाल लेना, तो जो कहेगी मैं करूँगा। मैंने कहा ठीक है पर जल्दी आ जाना। पापा अभी ढूंढ ही रहे थे तुझे। मैंने पापा को बोल दिया मैंने मार्केट भेजा है, आता ही होगा। लेकिन भाई शाम तक नहीं आया। अब शाम होते ही पापा ने अपना डंडा तैयार कर लिया। भाई चुपके से घर आया तो गेट पे ही छोटा भाई पढ़ाई कर रहा था। भाई ने उससे पूछा क्या पढ़ रहे हो, तो उसने बताया मैं डुओलिंगो से इंग्लिश सीख रहा हूँ।